जय जगन्नाथ सांग मैंने तो आम आज आसलु घटगाँ बुलायापी। तो घटगाँ तारिणी मंदिर दर्शन सारापर तो आज आम ये पाखे वाटरफल अच्छी जहाँकि गुंडीचाघागी वाटरफल। तो आम ये जीवु बुलवा तो मैंने डायरेक्ट मंदिर दर्शन सारापर तो बाहरलु जावाई। तो तारिणी मंदिर पाखु तो गुंडीचाघागी है 12 किलोमीटर। तो रास्ता बहुत बढ़िया है। तो गला बेले लगभग आपको रास्ता खराब बोली देखिए। तो आम आसी पहुँच जाइचु गुंडीचाघागी गेट पाखे। तो देखिए गुंडीचाघागी जलप्रपात को स्वागत। तो ये घटगाँ जाऊँगी रास्ता बहुत बढ़िया भी है। चारिकर गछपतर पाहाड़िया जगह जेहेतु बहुत बढ़िया लगे जाइते। तो चलते तो आम सांग मैंने आसलु कि तो आम सांग आसलु। तो ये मंदिर दर्शन सारू तापर समस्त ही जाऊँ आम से बुलायापी। चलन देखिए लोक भी बहुत आसुँच तो ये पिकनिक मिकनिक करने आई तो बुलाबुली करने तो बहुत बढ़िया से जगह है। तो कैमेरा भी नहीं आम आसु सांगे। तो चलन डेट नक देखा जगह टी। तो आउ गोटे कथा कहीदे सांग मैंने तो आप जी रोड्रे तो बहुत अंका बंका रोड प्रबल अच्छी। तो ये आप गला बेले देखिए जगार सब जी तो टर्निंग प्रबल अच्छी। तो गाड़ी एत जल्दी भी नहीं जीवेनि तरतर होबार किसी फायदा ना। तो देखिए ये सब मोर आदिवासी मैंने रोचे घर द्वारा देखिए बहुत बढ़िया लगुच घर मटी घर को सी एमती भाव में बनईक रखी जानवे देखने विश्वास करें कहीं पक्का घर। तो बहुत ही बढ़िया सुंदर लगुच घर देखला बेलू। तो रास्ता भी बहुत बढ़िया है मजा लगुच बहुत जावाई। तो सब सांग मान सागर आहरी बढ़िया लगे। तो रास्ता भी बाधिबनी देखिए। तो फाइनाल आम आसी पहुँच जाइचु गुंडीचाघागी गेट पाखे। तो ये बाइक टिकेट कटा हो। तो टिकेट आम पाख 10 टका ना बाइक गोटा लिया। तो बड़ गाड़ी 30-40 टका अच्छी बोलिकी जना ना। तो देखिए तो एक साइड्रे भोजी चलती। तो गाड़ी भी धरिकी आसुँच भोजी मोजी सब चलती एपटर भोजी करने भी चांदनी सब बगा जाइए। आज देखिए तो लोक संख्या बहुत अधिक अच्छी। तो लोक दर्शक मैंने सब आसुँच बुलाबुली करने भोजी करने। तो ये हूँ से गुंडीचाघागी वाटरफल देखिए बहुत बढ़िया है। भितर को भी आपको जा देखु सेठी। तो ये तो आम जी आसलु सब ये अच्छा। तो समस्ते ये
तो यहाँ है ऊपर व्यू। तो देखिए ये भोजी भात भी होची। तो देखिए चारिपर भ्यूटा बहुत बढ़िया है। तो खरा बेले आम आसलु तो ये देखुए ये बाटे तो ये ब्रिजटे अच्छी जहाँकि से जो आमर गुंडिचाघागी जो वाटर खसुची तो ये बाटे हिं देकी तो ये तल तले हिं वाटर जाऊँगी। गोटे आम टावर गोटे बनाई ऊपर जा ऊपर भी भ्यू देखे पारे ये। तो बहुत बढ़िया है जगह। तो देखिए लोक मैंने बहुत लोक मैंने आसुँच तो आसिक ये भोजी भी कर। तो देखिए भोजी एवं हो भोजी हो देखिए भोजी हो बहुत बढ़िया जगह। तो आसिक फोटोशूट भी करें बहुत बढ़िया आसिले जगह जमा मन छाड़न जाए। तो बहुत बढ़िया है जगह। ये जगह को आसिक थे बुलिक जातु। तो देख पारे ब्यूटी ये भर ऊपर पूरा बढ़िया देखा सुंदर देखा लोक के बहुत बढ़िया है जगह है ऊपर पर्यटन जापारे देखिपारे बहुत बढ़िया है गाधे पारे गाधे बहुत सुविधा अच्छी। तो पिला माने आसी फोटोशूट भी कर। ये हूँ पार्किंग एरिया। तो गाड़ी 4 व्हीलर 2 व्हीलर जी जानते 4 व्हीलर 3 व्हीलर सब पार्किंग कर पार्किंग करने एरिया बहुत बढ़िया है। भोजी भी करते तो ऊपर देखते व्यू बहुत बढ़िया है खरा बेल बोली जना। भिडियो यदि आपको भल लगी तो लाइक कमेंट शेयर करने भूलें। चैनल टी सब्सक्राइब करेंगे। तो ये नुआ नुआ किसी भिडियो देखापी। थैंक यू।